हेलो बच्चों, ये देखो कितना सारा खिलौना इस मिट्टी में छुपा हुआ है। बच्चों चलो सबको एक एक करके ले चलते हैं और रैंप से पार करेंगे। वाह, ये देखो बच्चों, ये क्या है? ये देखो बच्चों, कुछ दिख रहा है। बच्चों चलो चलो इस मिट्टी को हटाते हैं और देखते हैं कौन सा खिलौना है। चलो बच्चों, बहुत मजा आने वाला है। वाह, ये देखो बच्चों, ये तो एरोप्लेन लग रहा है। वाह, ये तो सच में एरोप्लेन है और इस पे हल्कमैन ने बैठा हुआ है। चलो इसको बैठा देते हैं इस पे और ले चलते हैं रोड से, रैंप को पार करेंगे। अरे वाह, ये देखो बच्चों, एरोप्लेन है तो पार कर गया। बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलौना के खोजते हैं। बहुत सारा खिलौना इस मिट्टी में छुपा हुआ है। चलो चलो बच्चों खोजते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। चलो खोजते हैं, इस मिट्टी को हटा हटा कर देखते हैं। वाह, ये देखो बच्चों, ये कुछ दिख रहा है, रेड कलर के कुछ दिख रहा है बच्चों। वाह, ये तो ट्रेन गाड़ी लग रहा है बच्चों। वाह, ये देखो सच में ये तो ट्रेन गाड़ी है। चलो बच्चे इसे भी ले चलते हैं, रोड से रैंप को पार करेंगे, देखते हैं पार कर पाता है कि नहीं। चलो बच्चों ले चलते हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ट्रेन गाड़ी ने तो पार कर गया रैम को। बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलौने के खोजते हैं। अरे तुम सब कहाँ हो, बाहर निकलो। वाह, ये देखो बच्चों, व्हाइट कलर की कुछ दिख रहा है बच्चों, ये देखो। चलो चलो इसे बाहर निकालते हैं। ये देखो रेड कलर के भी कुछ दिख रहा है बच्चों। इसमें देखते हैं कौन सा खिलौना छुपा हुआ है। वाह, ये देखो, ये क्या है? ये तो ट्रैक्टर गाड़ी है। वाह, ये देखो बच्चों, ये तो फॉर्च्यूनर गाड़ी है और इसे टोचन करके ले चलेगा। वाह, ये देखो बच्चों, एक और खिलौना। ये देखो एक और खिलौना मिल गया बच्चों। वाह, ये देखो एरोप्लेन और दोनों गाड़ी को टोचन करके ले चलेगा। ये देखो ट्रैक्टर गाड़ी है और फॉर्च्यूनर गाड़ी को टोचन करके ले चलेगा, रैम को पार करेगा। चलो। वाह, ये देखो बच्चों, ये तो पार कर गया। बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलौने के ढूंढते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। चलो बच्चों, बहुत मजा आने वाला है। ओ नो नो नो, ये देखो बच्चों, ये क्या है? ये देखो कितना बड़ा खिलौना इस मिट्टी में छुपा हुआ है। चलो चलो इस मिट्टी को हटाते हैं और बाहर निकालते हैं इसे, देखते हैं कौन सा खिलौना छुपा हुआ है इस मिट्टी में। वाह, देखो ट्रक, डंपर गाड़ी। वाह, बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलौना खोजते हैं। इसमें बहुत सारा खिलौना छुपा हुआ है। सबको एक एक करके बाहर निकालते हैं और इसमें बैठाएंगे। बहुत मजा आएगा बच्चों और डैम को पार करेंगे। वाह, ये देखो बच्चों, ये क्या है? वाह, अमेजिंग, ये तो डायनासोर है। चलो बच्चों इसे पे बैठा देते हैं। बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलौने को ढूंढते हैं। चलो बच्चों, बहुत सारा खिलौना इस मिट्टी में मिलेगा। ओ नो, ये क्या है बच्चों? ये देखो। वाह, ये देखो मेंढक। चलो बच्चों इस पे बैठा देते हैं इसको भी। बहुत सारा जानवर इस मिट्टी में छुपा हुआ है। चलो बच्चों सबको एक एक करके खोजते हैं। बहुत मजा आएगा बच्चों। वाह, ये देखो बच्चों, ये तो चीता है। वाह, चलो बच्चों इस पे रख देते हैं, इस पे बैठा देते हैं गाड़ी पे और ले चलेंगे रोड से, रैम को पार करेंगे। वाह, ये देखो बच्चे, एक और खिलौना मिल गया। वाह, ये तो हाथी राजा है। बहुत बढ़िया। चलो इस पे रख देते हैं और भी खिलौना के खोजते हैं। चलो बच्चों ढूंढते हैं, देखते हैं। वाह, ये देखो, ये तो बुलेट बाइक मिल गया। बहुत बढ़िया। चलो इस पे रख देते हैं, बैठा देते हैं। चलो बच्चों और भी खिलौना के खोजते हैं। चलो बच्चों, बहुत मजा आएगा आज, बहुत सारा खिलौना मिल रहा है। ओ नो नो नो, ये देखो बच्चों, ये क्या है? ये देखो। अरे बच्चों, ये देखो, ये देखो, ये क्या है बच्चों? ये देखो कुछ दिख रहा है बच्चों। ओ नो, ये देखो बच्चों, ये क्या है? ये तो बिच्छी है। चलो इस पे बैठा देते हैं इसको भी। चलो बच्चों और भी खिलौना के निकालते हैं बाहर। ओ नो नो नो, ये क्या है बच्चों? ये देखो, ये देखो। वाह, तो घड़ियाल है। वाह, इस मिट्टी में छुपा हुआ था। चलो इसे भी बैठा देते हैं इस गाड़ी पे और रोड से ले चलेंगे, रैंप को पार करेंगे। वाह, ये देखो बच्चों, एक और खिलौना मिल गया। ये देखो। वाह, अमेजिंग। चलो बच्चों ये देखो। वाह, ये तो राइडर बाइक है बच्चों। चलो इस पे बैठा देते हैं। चलो इस ट्रक पे बैठा देते हैं, सबको ले चलेंगे, रैंप को पार करेंगे। बहुत मजा आने वाला है बच्चों। चलो और भी खिलौने के ढूंढते हैं बच्चों, देखते हैं। लग रहा है सारे खिलौने बाहर निकल चुके हैं बच्चों। चलो चलो खोजते हैं। चलो। वाह, ये देखो बच्चों, ये मिल गया। ये देखो बेबी के तो पैर ऊपर है और मुंडी नीचा है। चलो निकालते हैं बाहर। ओ नो नो नो, ये देखो बच्चों, ये तो टाइगर ने बेबी पे अटैक कर दिया है। चलो बच्चों इस बेबी को सीधा कर देते हैं और ले चलते हैं, इसे भी रैंप को पार करेंगे। अरे तुमको, चलो टाइगर को भी इस पे बैठा देते हैं। बहुत बढ़िया। चलो बच्चों ये देखो, बेबी भी है, इस पे बैठा देते हैं, इसको भी ले चलते हैं, रैंप को पार करेंगे। बहुत मजा आने वाला है बच्चों। वाह, ये देखो सारे जानवर इस गाड़ी पे बैठ चुके हैं। चलो सबको एक एक करके ले चलते हैं और रैंप को पार करेंगे। अरे वाह, देखो बच्चों, ये तो पार कर गया। बहुत बढ़िया, सारे जानवर पार कर